कोई फ्यूचर नहीं है यार इस देश का। जब अपनों की जान जाती है ना तब पता चलता है। वो मेरा बेटा है, वहाँ पे फोटो लगी है, वो मैं उसका पापा हूँ। इंसानियत मर चुकी है। ज्यादा से ज्यादा ये मेरा क्या कर लेंगे भाई? यंगस्टर्स लाइक कॉकरोचेस। तुम्हारे अंदर का काया टूटेगा, इसलिए बोलना जरूरी है। दुनिया से अपना हिस्सा मांगेंगे